जो लिख रही हूँ वो जज्बात मेरे हैं, हर पन्ने पर लिखे अल्फाज मेरे हैं। जो लिख रही हूँ वो जज्बात मेरे हैं, हर पन्ने पर लिखे अल्फाज मेरे हैं। आप सब जो सुन रहे हैं वो जख्म मेरे हैं, इस हंसी के पीछे छुपे वो दर्द मेरे हैं। मैं कुछ सुनाना चाहूंगी अपने बाबा पे कि मैं उनकी लाडली हुआ करती थी, तो उसी पर सुनिएगा। जिनसे जुड़कर मेरी हर सुबह शाम हुआ करती थी, जिनसे जुड़कर मेरी हर सुबह शाम हुआ करती थी, उनकी जिंदगी का कभी मैं हसीन हिस्सा हुआ करती थी। मेरे साथ वो शख्स भी रोया होगा आखिरी बार, जिसकी मैं कभी लाडली हुआ करती थी। शुक्रिया। उनके साथ ये दुनिया मुकम्मल सी लगा करती थी, उनके साथ ये दुनिया मुकम्मल सी लगा करती थी, जिनकी एक आवाज़ मुझे अपनी सी लगा करती थी। मेरे साथ वो शख्स भी तड़पा होगा आखिरी बार, जिसका कभी मैं बेटा हुआ करती थी। शुक्रिया। जिनकी बदौलत कभी मैं चला करती थी, जिनकी बदौलत कभी मैं चला करती थी, उनका कुर्ता पकड़ उनके पीछे पीछे फेरा करती थी। मेरे साथ वो शख्स भी टूटा होगा आखिरी बार, जिसका मैं कभी गुरूर हुआ करती थी। शुक्रिया। घर आते एक ही नाम पुकारा करती थी, घर आते एक ही नाम पुकारा करती थी, जिनकी छांव में हर पल रहा करती थी। मेरे साथ वो शख्स भी बेचैन हुआ होगा आखिरी बार, जिसका कभी मैं सुकून हुआ करती थी। जिनकी आंखें हर पल मुझे ही निहारा करती थी, जिनकी आवाज़ हर पल मुझे ही पुकारा करती थी। मेरे साथ वो शख्स भी मजबूर हुआ होगा आखिरी बार, जिसकी मैं कभी गुड़िया हुआ करती थी। एक आंसू मेरी आंख का उन्हें बहुत परेशान करता था, एक आंसू मेरी आंख का उन्हें बहुत परेशान करता था, जिसे बहता देख उन्हें रोना आया करता था। आखिरी बार भी ना आया होगा उनकी रूह को सुकून, जब उसी आंसुओं को उन्होंने अपने लिए बहता देखा था। शुक्रिया। मेरा भूखा रहना उन्हें बहुत सताया करता था, मेरा जिद करना मेरे साथ उन्हें भी भूखा रखा करता था। आखिरी बार भी ना आया होगा उनकी रूह को सुकून, जब उन्होंने उनकी बिटिया को अपनी याद में भूखे रहता देखा था। कुछ दिन का बिछड़ना भी उन्हें बहुत तड़पाया करता था, मेरे दूर जाने पर जिनका अकेलापन बढ़ जाया करता था। आखिरी बार भी ना आया होगा उनकी रूह को सुकून, जब उन्हें अपनी गुड़िया से हमेशा की जुदाई लेकर जाना था। एक एक पल हुआ था मुश्किल जब आखिरी सफर आया था, एक एक पल हुआ था मुश्किल जब आखिरी सफर आया था। हमें तो क्या खुदा ने उनको भी हमारे साथ तड़पाया था। बुरी तरह बिखरी थी, खुद को समेटना तक ना आया था, बुरी तरह बिखरी थी, खुद को समेटना तक ना आया था। उनको जाता देख इतनी तड़पी थी, खुद को रोकना तक ना आया था। उनको ले जाते वक्त खुदा ने एक बार भी ना सोचा था, उनको ले जाते वक्त खुदा ने एक बार भी ना सोचा था, कैसे जिएगी उनकी परछाई गौर तक ना किया था। पूरे दिन लफ्जों में एक ही नाम हुआ करता था, सवेरे से शाम उन्हीं का जाप हुआ करता था। आज भी गूंजती है वो आवाज़ मेरे कानों में, आज भी गूंजती है वो आवाज़ मेरे कानों में, जिससे कभी मेरा सवेरा हुआ करता था। मेरे रूठने पर वो बहुत बेचैन हुआ करता था, मेरे रूठने पर वो बहुत बेचैन हुआ करता था। मेरी एक जिद पूरी करने के लिए हर चीज़ दांव पर लगा दिया करता था। एक मेरा दादा ही था जो मेरी इतनी परवाह किया करता था। कुछ ऐसे भी लोग थे जो उस टाइम मेरा सहारा बने थे, तो कुछ उन पर सुनिएगा। मेरे लिए वो मेरे साथ ही रुकी थी, मेरे लिए वो मेरे साथ ही रुकी थी, हर पल मेरे साथ ही खड़ी थी। जानती थी तकलीफ में हूँ, इसलिए वो बिल्कुल मेरे पीछे ही खड़ी थी। एक मेरी बहन ही थी जो मेरे साथ मेरे हालातों से लड़ी थी। मेरे दर्द को पहचान रही थी, हर तकलीफ को आंक रही थी। जानती थी रो पड़ूंगी, इसीलिए आंसू पोंछने के लिए बिल्कुल मेरे पीछे ही खड़ी थी। मेरी हर तकलीफ को आधा कर रही थी, मुझसे दूर जा ही नहीं रही थी। जानती थी बिखर जाऊंगी, इसलिए मुझे समेटने के लिए बिल्कुल मेरे पीछे ही खड़ी थी। एक मेरी बहन ही थी जो मेरे साथ मेरे हालातों से लड़ी थी। आए तो थे दोस्त मेरे भी, आए तो थे दोस्त मेरे भी, पर एक अकेली वही थी जो मुझे एक पल के लिए भी अकेला छोड़ ही नहीं रही थी। जानती थी बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी, इसलिए वो मेरी हिम्मत बनकर मेरे साथ ही बैठी थी। एक मेरी बहन ही है जो मेरे साथ मेरे हालातों से लड़ी थी।